सर ये क्या बना रहे हैं आप? ये है जी मुलेठी का पाउडर और ये है त्रिकटु का पाउडर और इन दोनों को मैंने बराबर मात्रा में इस कप में डाला है। अब इसमें मैं डाल रहा हूँ हनी और हनी की मात्रा इतनी कि ये च्यवनप्राश के जैसा पेस्ट बन जाए। इसको आधा से 1 चम्मच अपनी बॉडी की क्षमता के अनुसार गुनगुने पानी के साथ धीरे धीरे स्वालो करना है। थोड़ा थोड़ा बाइट लेना, साथ में गुनगुना पानी पीना है। अगर हर्बल टी मिल जाए तो पानी की बजाय हर्बल टी के साथ लीजिए। आपकी खांसी कितनी भी गंदी हो, सूखी हो, गीली हो, बलगम वाली हो, अस्थमा वाली हो, चाहे कैंसर वाली हो, आपको बिल्कुल आराम मिलेगा। थैंक यू। भारत में हमारे 120 से अधिक हॉस्पिटल, क्लिनिक व डे केयर सेंटर्स हैं, जहां 900 से अधिक डॉक्टर्स नेचुरल तरीकों से कैंसर, किडनी, लिवर व हार्ट जैसी अन्य बीमारियों को रिवर्स करना सिखाते हैं।